डाक्तरी प्रेस्क्रिप्शन बिना मेडिकल दुकान रे मिलिबनी कफ सिरप। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय जारी कला निर्देशनामा। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय कफ सिरप को शेड्यूल के तालिकारु बाद देछि। यार अर्थ हेउछि एनिकी कफ सिरप किनिबा पई डाक्तरन को प्रेस्क्रिप्शन बा अनुमति पत्र बाध्यतामूलक। एपर्यंत आमे फार्मासी रु बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कफ सिरप किनि पारुथुलु, मात्र वर्तमान ठारू कोडेन भली अफिम आधारित औषध समेत समस्त कफ सिरप पई डाक्तरी परामर्श आवश्यक। तेबे कास पई व्यवहृत लंजेंज बटिका किंबा टैबलेट ए नियम रु बाद पड़िछे। मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा जिले में विषाक्त कफ सिरप सेवन जो 22 जन शिशुंकर मृत्यु हेबा परे सरकार यह पदक्षेप नहीं। पूर्वर भी देशर विभिन्न स्थान और विदेश में एभली विषाक्त सिरप जो शिशु मृत्युर अनेक घटना सामना को आसी। अनेक क्षेत्र में कफ सिरप रे डाइथिलिन ग्लाइकल भली विषाक्त पदार्थर मात्रा अत्यधिक रहुतबा देखा मिली। मध्यप्रदेश घटना रे विषाक्त पदार्थर मात्रा 48.6% थिला, जोंथिरे सर्वाधिक अनुमोदित सीमा मात्र 0.1% अटे। अनेक सिरप रे डेक्स्ट्रोमेथोफार्पन भली उपादान थाए जहाँ छोट छोट शिशुंक पई अत्यंत क्षतिकारक एवं श्वासक्रिया रे समस्या सृष्टि करि पारे। प्रेस्क्रिप्शन बाध्यतामूलक हेले डाक्तरंक परामर्श बिना एभली औषध शिशु मानंकु दियाजिबो नाही।